इम्यूनिटी को बूस्ट करने वाली चाय के लिए आज मैं आपको घर पर रखे कुछ ऐसे आयुर्वेदिक हर्ब्स के बारे में बताऊंगी जो एक खास तरीके का मसाला होता है, जिसे आप रोजाना की बनने वाली चाय में अगर आधा चम्मच डाल देंगे तो आपके पूरे परिवार की इम्यूनिटी बूस्ट होगी। साथ ही ये चाय टेस्टी तो बनेगी ही। इस खास मसाले को डालने के बाद आपकी रोजाना की बनने वाली चाय आपको इतने फायदे दे सकती है जो कि आपको कई तरीके के मल्टीविटामिन टैबलेट्स भी नहीं दे सकती। तो चलिए जानते हैं कि हमें कौन कौन से मसालों का इस्तेमाल करके इस चाय के लिए हमें मसाला बना के तैयार करना है। तो मैंने यहाँ पे कुछ खास तरीके के मसाले लिए हैं जो आपके किचन में हमेशा ही होते हैं। तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी 1 चम्मच काली मिर्च की, 1 चम्मच मैंने ली है हरी इलायची, और मैंने 1 चम्मच लिया है लौंग, और मैंने लिए हैं 2 स्टार अनीस, और 4 से 5 दालचीनी के टुकड़े, और 100 ग्राम मैंने सौंठ ली है। ये सारे मसाले आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर या आपको आयुर्वेदिक शॉप पर मिल जाएंगे। अगर आप साबुत मसाले लाते हैं तो ये सारी चीज़ें साबुत मसाले में ऑलरेडी मिलती ही हैं। तो यहाँ पे मसालों को आपको अच्छे से पहले धूप में सुखा लेना है, थोड़ा पीसने में भी आसानी होती है और मसालों का जो मॉइस्चर होता है वो भी निकल जाता है। तो मैंने इस्तेमाल किया है साबुत सौंठ का। ये हमेशा फ़ायदेमंद होती है और मिलावटी भी नहीं होती है, इसे आसानी से आप घर पे पीस सकते हैं। इसको मैंने अच्छे से सुखा लिया है और मैं इसके थोड़ा सा दरदरा क्रश कर लेती हूँ ताकि मिक्सी के ब्लेड ख़राब ना हो। अगर हम ऐसे ही डालेंगे तो हमारे मिक्सर ग्राइंडर के ब्लेड ख़राब हो जाते हैं क्योंकि बहुत हार्ड होती है। तो मैं इसे थोड़ा सा मोटा क्रश कर लेती हूँ। सौंठ को क्रश करने के बाद सारी चीज़ों को हम डालेंगे मिक्सर ग्राइंडर में और इसका फाइन पाउडर बना के तैयार करेंगे। अगर आपके यहाँ पे धूप आती है तो अच्छे से धूप में सुखा लें ताकि सारा मॉइस्चर निकल जाए इन सारी चीज़ों का, और आप इसे लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो इनको डालने के बाद हम इसे पीस लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से ये फाइन पाउडर बनके तैयार हो गया है। इसे मिक्स कर लेते हैं और इसे हम किसी एयर टाइट जार में रख लेंगे और किचन में हमेशा ही रखेंगे। जब भी आप चाय बनाते हैं तो उसमें चाय के अकॉर्डिंग आप उसमें ये पाउडर डाल सकते हैं। 5-6 लोगों के लिए बना रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग डाल लें, 1 या 2 लोगों के लिए बना रहे हैं तो उसी के अकॉर्डिंग डाल लें, या फिर आपके बच्चे दूध पीते हैं तो बच्चों को दूध में भी 1 या 2 चुटकी मिक्स करके और दे सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसकी चाय कैसे बना के तैयार करनी है। तो यहाँ पे हम एक बर्तन लेते हैं। मैं यहाँ पे 1 बड़ा कप चाय बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पे आधा कप पानी का इस्तेमाल किया है। पानी को हम अच्छे से उबलने देते हैं। जैसे ही पानी गर्म होगा तो इसमें मैं 2 पिंच डालूंगी ये जो हमने पाउडर बना के तैयार किया है, और इसको हम थोड़ा सा उबलने देते हैं। इसके साथ हम डालेंगे रेगुलर यूज़ होने वाली 1 चम्मच पत्ती, और 1 पिंच से भी कम मैं इसमें नमक का इस्तेमाल करूँगी। मुझे थोड़ा चाय में अच्छा लगता है इसलिए डाल रही हूँ, अगर आपको नहीं लगता तो आप ना डालें। साथ ही हम डाल देंगे 1.5 छोटा चम्मच चीनी, क्योंकि मैं 1 बड़ा कप भर के चाय बना रही हूँ इसलिए मैं 1.5 चम्मच इसमें चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें डालने के बाद हम इसे 4 से 5 मिनट तक अच्छे से पकाएंगे ताकि अच्छा सा कलर भी आ जाए, सारी चीज़ों का असर भी इस पानी में आ जाए। तो यहाँ पे अच्छे से पकाने के बाद हम डाल देंगे दूध। मैंने मलाई वाले दूध का इस्तेमाल किया है, आधा कप से थोड़ा ज़्यादा है। आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं, आपके घर में मलाई वाला है, बिना मलाई वाला, जैसा आप पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। फिर हम इसे पकने देंगे 3 से 4 मिनट तक के लिए ताकि चाय का अच्छा सा कलर भी आ जाए। जो हमने इसमें चीज़ें ऐड की हैं उन सारी चीज़ों का असर भी चाय में आ जाए। तो ये हमारी गजब की टेस्टी सी चाय बनके तैयार हो गई है। तो मैंने इसको छान लिया है। इस चाय को पीने के बाद शरीर की इम्यूनिटी बढ़ेगी और शरीर तमाम तरह के रोगों, वायरस और बैक्टीरिया को रोकने में सक्षम बनेगा। खास आयुर्वेदिक हर्ब्स के कारण ये आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ाएगी, इसलिए आप ज़्यादा चर्बी बर्न कर पाएंगे और मोटापा कम होगा। अपच, कब्ज और पेट जैसी कई समस्याएं आपसे बिल्कुल दूर रहेंगी। और अगर आपको छोटी मोटी सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, वायरल इन्फेक्शन हो गया है तो उसमें भी ये हेल्प करेगी। अब मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ कि मैंने यहाँ पे क्या डाला है चाय में। अगर आप उस वक्त जब चाय बनाते हैं तो आप मसाला नहीं डालना चाहते तो आप प्लेन चाय बना लीजिए जैसे आप घर में रोज बनाते हैं। चाय को छानने के बाद यहाँ पे आप 1 या 2 चुटकी उस पर ये पाउडर डाल सकते हैं जो हमने बना के रखा है। तो बहुत टेस्टी चाय बनेगी। तो इस तरीके से पाउडर बना के आप अपने किचन में रख लें और रोजाना की बनने वाली चाय में आप सुबह, दोपहर, शाम डालें और अपने परिवार को और अपने आप को आप रोगों से बचा सकते हैं। साथ ही अपने परिवार की इम्यूनिटी को भी बढ़ा सकते हैं। तो कैसी लगी आपको आज की वीडियो? अगर आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।